स्वराज 735 मॉडल 95, 1,25,000 रुपये कीमत। टायर भाई आधे रह रहे हैं इसके। बढ़िया ट्रैक्टर है भाई स्वराज, जिसको पसंद हो वो देख लो। और ये फार्म ट्रैक चैंपियन 2008 मॉडल, 2,80,000 रुपये कीमत है इसकी। टायर इसके भाई न्यू है। पावर ट्रैक 445 DS। इसकी कीमत और मॉडल नहीं है। शायद इसकी कीमत भाई 3.5 लाख 4 के लगभग होगी। नहीं मॉडल है भाई 15 मॉडल, 3,90,000 रुपये कीमत है इसकी। ठीक है। न्यू लैंड 36 सुपर 2016 मॉडल, 5 लाख रुपये कीमत है इसकी। देख लो भाई बढ़िया ट्रैक्टर न्यू लैंड। 12+3 स्पीड गेयर है भाई इसके, 15 मतलब टोटल। ठीक है। इंडो फार्म कीमत इसकी भाई 3,95,000 रुपये, मॉडल 17। ये है साइड गियर, पावर स्टीयरिंग बढ़िया भाई।